तो ऑल फ्रेंड्स आसाम राइफल रे पदवी बाहर पे जाउछि। आसाम राइफल आपण जानिथिबे जे आसाम राइफल गोटे आसाम रेजिमेंट रो गोटे आसाम राइफल एटा ऑल इंडिया लेवल पिला आवेदन करि परिबे एवं हम ओडिसा रो समस्त झियो को मध्ये याको आवेदन करिक जाई परिबे। ये पदवी जो बाहर पे जाउछि ये केबे बाहरिबो या पई क्राइटेरिया कोन अछि केते पोस्ट बाहरिबो पूरा डिटेल्स रे कहबी हाइट वेट चेस्ट सब वीडियो लास्ट पर्यंत देखिबे। प्रथम कथा जानंतु ये चाकरी जो बाहरिबो केबे बाहरिबो ये चाकरी बाहरिबो मार्च मास 25 तारिख दिन ही बाहरिबो एवं यार फॉर्म लास्ट आवेदन होबो मे मास 10 तारिख पर्यंत। ओके तो प्रथम कथा हम जाने या पई शिक्षागत योग्यता रहउछि 10वीं श्रेणी पास आ बयस रहउछि 18 रु 23 वर्ष जनरल पिला मन पई एवं ओबीसी पई 3 वर्ष कोहल रहउछि एससी एसटी पई 5 वर्ष कोहल रहउछि। ओके तो ये जो चाकरी बाहर ये चाकरी रो ना कोन से दिन जो बाहरिबो ये चाकरी रो ना हला एसएससी जीडी कॉन्स्टेबल चाकरी ये ये 2021 रे बाहरछि 18 बाहरतला 15 रे बाहरतला लक्षाधिक पदवी बाहर पे जाउछि सेतरे आसाम राइफल गोटे पदवी रहउछि। ओके आपन मार्क अनुसार सिलेक्शन देकी से आपन को पोस्ट दबो एतरे बीएसएफ सीआरपीएफ सीआईएसएफ आईटीबीपी एसएसएफ एनआईए एवं एसएसबी एवं आसाम राइफल रहउछि 8टा पदवी रहउछि। ओके सेतरे मध्ये आसाम राइफल गोटे पदवी। ओके तो आपन एति पई प्रथमे रिटन परीक्षा हबो। रिटन परीक्षा केबे हबो फॉर्म तो आपन आवेदन करि देले या पई रिटन परीक्षा हबो अगस्त 2 तारिख रु अगस्त 25 तारिख रे यार रिटन परीक्षा हबो। ओके ये जो रिटन परीक्षा हबो ये रिटन ले अपन 100 मार्क क्वेश्चन पड़िबो 100 मार्क रे जनरल इंग्लिश जनरल नॉलेज एवं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड एवं मैथमेटिक्स एमती पड़िबो तार सिलेबस केउथि क्वेश्चन आसीना मु टेलीग्राम रे छाड़ दोछ अपन चेक कर नेबे। ओके तापरे आपनकर जदि भलो मार्क रखिले अपन सेतरे क्वालिफाई करले तापरे आपनकर फिजिकल हबो। फिजिकल ले आपनकर हाइट वेट चेस्ट फास्ट हबो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट से फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट रे आपनकर हाइट जो हमरो एससी ओबीसी जनरल पिला मानकर हाइट रहबो 170 सेंटीमीटर एटा पुरुष मान पई आ महिला मान पई रहबो 157 सेंटीमीटर ता माने सेतिक ऊर्ध्व हेउथबा आवश्यक। सेमिति हमरो एसटी पुरुष कैंडिडेट मानकर हाइट रहबो 152 सेंटीमीटर 52.5 एवं महिला कैंडिडेट मानकर हाइट रहबो 150 सेंटीमीटर ऊर्ध्व हेउथबा आवश्यक। ओके सेमिति हमरो पुरुष कैंडिडेट मानकर चेस्ट 79 रु 84 सेंटीमीटर हेउथबा आवश्यक। ओके तापर वेट आपनकर क्राइटेरिया वेट क्राइटेरिया दे देबी जे आपनकर हाइट अनुसार वेट हेउथबा आवश्यक तार स्टैंडर्ड अनुसार ये गला। तापर आपनकर फिजिकल रे रनिंग हबो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट रे केवल गोटिए ही इवेंट हबो एटा रनिंग 5 किलोमीटर रनिंग मात्र 24 मिनिट भीतर आपन जस्ट क्वालिफाई करिया पई पड़िबो। तापर 5 महिला मानन पई 1600 मीटर रनिंग टा मात्र 8.5 मिनिट भीतर ही क्लियर करिया पई पड़िबो। तापर आपनकर मेडिकल हबो एसएससी जीडी मेडिकल ऊपर गोटे वीडियो बनाई चेक कर नेबे एवं ताकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हबो मेरिट लिस्ट बाहरिबो सही मेरिट लिस्ट अनुसार आपको चाकरी मिल आप जॉइनिंग करेंगे। ये जो पूरा प्रक्रिया आपको कहली ये आसाम राइफल रे ही प्रक्रिया तेज आसाम राइफल आप जावाई चाहती तेज ये आप बहुत सुजोग और मार्च 25 आप रेडी रुहतु। ओके केवल 10वीं श्रेणी जस्ट पास बयस भी कहीदेली आप बयस 18 वर्ष रु 23 वर्ष और एससी एसटी 28 और ओबीसी 26 वर्ष पर्यंत रोचे तेज उभय महिला और पुरुष समस्त ही आपको आवेदन करेंगे। तेज ये बहुत बड़ा सुजोग यदि 2021 लक्षाधिक पोस्ट बाहर आप न बजाई पारे तेरे ये पुणी बाहर बेलू 22-23 हो 24 हो 3 वर्ष थे बाहर 18 बाहर आउ बाहर 15 बाहर 12 बाहर। ओके तेज आपण बहुत बड़ा सुजोग एथर आप निश्चित बजाइबे। तो या पर जब किसी भी डाउट अच्छी तेज मत कमेंट बॉक्स में कमेंट कर पारती मुझे निश्चित आंसर देवी आउ एनी डाउट आप कमेंट करेंगे। तो आज ये रोचे धन्यवाद।